हेलो दोस्तों, आज मैंने येलो चिली से एक चाइनीज़ थाली ऑर्डर किया। ये दिखाते हैं आपको अंदर क्या क्या दिया है। ये रहा चाइनीज़ थाली। पैकिंग तो बहुत अच्छी है यहाँ की। खोल के आपको दिखाते हैं क्या क्या है अंदर। ये हमारी चाइनीज़ थाली ओपन। ये है फ्राइड राइस है, वेज चाउमीन है, कुकुम्बर सैलेड है, चिली पनीर है और फ्रेंच फ्राइज़ है। ये मुझे 300 की पड़ी। अब मैं इसको ख़त्म कर दिया। अब मैं आपको टेस्ट बताता हूँ। चाउमीन और फ्राइड राइस अच्छा था, लेकिन चिली पनीर थोड़ा उतना अच्छा खास लगा नहीं मुझे। प्लीज़ दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दिए प्लीज़। बाय दोस्तों।